नमस्कार दोस्तों, मैं अभित गुप्ता आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल अभित गुप्ता व्लॉग्स में। और आज की इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्स करने वाले हैं Redmi की तरफ से Redmi Note 8। तो बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियो मैं आपके लिए अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको हैंड टू हैंड मिल जाए। और साथ के साथ मैं इंस्टाग्राम का भी आपको हैंडल दे रहा हूँ, वहाँ पे भी जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। आगे से मैं जो भी स्टोरी होगी या जो भी नया वीडियो आपके लिए अपलोड करूँगा तो उसका अपडेट वहाँ पे भी मैं आपको दे दूँगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह की पैकिंग में आपको मिल जाता है Redmi Note 8। और सामने की साइड से ऐसा लगता है, साइड में आप देख सकते हैं Redmi Note 8 लिखा हुआ है। और सामने की साइड से आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है MI। और साथ ही साथ MI क्लेम करता है इंडिया का नंबर 1 ब्रांड होने का, जो कि बॉक्स पे अब मेंशन होके आता है। साथ ही साथ मेरे पास जो वेरिएंट है वो है 4GB रैम और 64GB रोम का। और कुछ इस तरह से है पैकिंग इसकी। नीचे लिखा हुआ है 48 MP AI क्वाड कैमरा। तो इस फ़ोन की मेन हाईलाइट है, इसमें 4 कैमरे दिए गए हैं। साइड में लिखा हुआ है Redmi Note 8 और दोनों साइड लिखा हुआ है Redmi Note 8। और नीचे की साइड इसमें कुछ नहीं लिखा हुआ। और यहाँ पे अगर हम आ जाते हैं तो यहाँ पर जो है इस फ़ोन का MRP वगैरह लिखा हुआ है और बॉक्स कंटेंट क्या क्या है वो सब इसमें लिखा हुआ है। तो बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा एक मोबाइल फ़ोन है, एक एडेप्टर, एक USB Type-C केबल है, सिम इजेक्टर टूल है, यूज़र गाइड है, वारंटी कार्ड है और सॉफ्ट केस है। और सबसे बड़ी चीज़ क्या है, इसमें आपको 18 वॉट का जो चार्जर है वो इस बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो एक बहुत अच्छी बात है, चार्जर आपको अलग से खरीदना नहीं पड़ेगा और फ़ोन इससे आपका जो है बहुत फास्ट चार्ज हो जाएगा। पीछे की साइड आ जाते हैं। यहाँ पर आपको देखने को जैसे कि मिल रहा है, इस फ़ोन में 4 कैमरे हैं। और जो मेन कैमरा है उसका सेंसर है आपको मिल जाएगा 48 मेगापिक्सल का। और साथ के साथ इसमें अल्ट्रा वाइड और मैक्रो लेंस भी आपको मिल जाता है। 18 वॉट का फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है और चार्जर जो है वो बॉक्स के अंदर ही है। और बैटरी जो है वो 4000 mAh की है। साथ के साथ इसमें जो आपको प्रोसेसर मिल जाता है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 665 AI ऑप्टिमाइज्ड फॉर गेमिंग एंड एफिशिएंसी के लिए इस प्रोसेसर को यूज़ किया जाता है। और साथ के साथ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की सपोर्ट आपको मिल जाती है। फ्रंट और बैक में दोनों ग्लास पैनल लगे हुए हैं, आगे और पीछे की साइड में। और जो डिस्प्ले साइज़ है आपको मिल जाता है 6.3 इंचज़ का, लगभग 16 सेंटीमीटर की डिस्प्ले है, डॉट नॉच डिस्प्ले के साथ। कुछ मेन हाईलाइट की बात करते हैं। अल्ट्रा वाइड एंगल प्लस मैक्रो प्लस डेप्थ लेंस करके इसका कैमरा है। ऑटो क्लीनिंग स्पीकर है, IR रिमोट कंट्रोल मिल जाता है, ड्यूल वोल्टी सिस्टम मिल जाता है। साथ के साथ आगे की साइड आपको मिल जाएगा 13 MP का सेल्फी कैमरा और Type-C रिवर्सेबल कनेक्टर मिल जाता है। ड्यूअल सिम प्लस डेडिकेट माइक्रो SD कार्ड स्लॉट है, मतलब दोनों सिम लगा सकते हैं। और साथ के साथ इसमें आप SD कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए बॉक्स को ओपन करके देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या मिलता है। जैसे ही बॉक्स ओपन करते हैं सामने की साइड आपको इस तरह का एक बॉक्स टाइप का मिल जाएगा। हालांकि मैंने पहले बॉक्स ओपन कर लिया था तो स्टिकर मैंने निकाल के इसके पीछे लगा दिया। इस बॉक्स को जैसे ही आप खोलेंगे तो ऊपर की साइड ही आपको इसमें मिल जाएगा सिम इजेक्टर टूल, जिससे आप अपना फ़ोन में जो सिम और SD कार्ड है वो लगाएंगे। और साथ के साथ इसमें सॉफ्ट केस मिल जाता है। सॉफ्ट केस की क्वालिटी और एवरेज ही है, लेकिन ठीक है, दे तो रही है, कुछ तो दे ही रही है, भागते भूत का लंगोटी सही। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं बाकी बॉक्स में क्या है। और ये है फ़ोन। मेरे पास जो फ़ोन है वो है कॉस्मिक पर्पल। और फ़ोन को रखते हैं साइड में, देखते हैं बॉक्स में और क्या मिलता है। ये है USB केबल जो कि Type-C है। और दोस्तों चार्जर जो था वो मैं इसमें रखना भूल गया था, तो मैं चार्जर अभी आपको दिखा देता हूँ। इसमें आपको मिल जाता है 18 वॉट का ये फास्ट चार्जर, जो कि बॉक्स के अंदर ही आपको मिलेगा। और ये मैं निकाल के दिखाता हूँ आपको। इसमें मिल जाती है आपको Type-C USB केबल। तो अच्छी बात है, डाटा ट्रांसफ़र करने के लिए Type-C की बहुत बढ़िया ऑप्शन है, मतलब इससे बहुत जल्दी डाटा ट्रांसफ़र आप कर सकते हैं। चलिए बॉक्स कंटेंट को रखते हैं साइड में और आ जाते हैं अपने फ़ोन की तरफ। तो
तो जैसे ही फ़ोन ओपन करेंगे आपको मिल जाएगा मेरा लोगो। मैं मजाक कर रहा हूँ, फ़ोन में मैंने ये चीज़ पहले से लगाई हुई है इसलिए आपको दिख रहा है। हालांकि फ़ोन जो आपको मिलेगा वो इस तरह की डिस्प्ले के साथ मिलेगा। और फिंगर प्रिंट्स जो इसका पीछे है वो बहुत ही छोटा है, तो अगर बिना केस के आप लगाएंगे तो आपको ढूंढने में थोड़ी सी दिक्कत होगी। बाकी फिंगरप्रिंट्स बहुत ही फास्ट है। सीधे जाते हैं सेटिंग में, तो यहाँ पर फ़ोन में जो फ़ोन का जो UI है वो रन करता है MIUI 7 पर, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसी तरह का है, और अभी इसमें कोई नया अपडेट नहीं है, MIUI 11 ही है। और बाकी सेटिंग्स में जाकर आप इसमें देख सकते हैं। वेरिएंट ये है 64 GB इंटरनल मेमोरी और 4 GB रैम का। तो यहाँ पर सेटिंग्स में जो भी आप है सारी चीज़ें देख सकते हैं। सिक्योरिटी पैच वगैरह, नवंबर का सिक्योरिटी पैच है इसमें। यहाँ पे जाकर आप तो सारी सेटिंग्स वगैरह को चेक किया तो ठीक है। अब देखते हैं, इस तरह का यूज़र इंटरफेस आपको मिल जाता है। साथ ही साथ कैमरे की क्वालिटी आप देख सकते हैं, आपके सामने ही है। मतलब कैमरा और इंडोर कंडीशन में उतना बढ़िया आपको नहीं लगेगा। अगर लाइटिंग है तो फ़ोटो अच्छी आ जाती है, और अगर आउटडोर आप फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं। साथ ही साथ सेल्फ़ी का ही मैं आपको एक ऑप्शन फ़ोटो दिखा रहा हूँ, तो इस तरह का सेल्फ़ी कैमरा मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, थोड़ा सा बेटर हो सकता था, लेकिन ओवरऑल ठीक है। अब जिस प्राइस रेंज में ये है तो उसमें आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स दे देता है, शायद ही आपको और कोई कंपनी प्रोवाइड करेगी, तो बहुत बढ़िया है। साथ ही साथ इसमें आपको 4K रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो आउटडोर कंडीशन में अगर आप रिकॉर्ड करते हैं तो 4K में रिकॉर्डिंग आपकी अच्छी आती है। स्टेबिलिटी है फ़ोन में, जायरो सेंसर का मेरे को कंफर्म नहीं है, अगर है तो, लेकिन स्टेबिलिटी है। मैंने 4K वीडियोस में रिकॉर्ड करके देखा था तो स्टेबिलिटी काफ़ी हद तक अच्छी है, तो 4K में आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और बस यही है उस फ़ोन का कुछ खास जो है आपको मैंने दिखा दिया है। और देख सकते हैं कलर डिज़ाइन बहुत अच्छा है, पीछे से लुक पकड़ने में बहुत हैंडी लुक आता है। साथ साथ 4 कैमरे जो हैं और ये छोटा सा फिंगरप्रिंट सेंसर जो है बहुत ही अट्रैक्टिव लगता है देखने में। तो बस दोस्तों यही है इस फ़ोन की कुछ मेन हाईलाइट जो कि मैं आपके साथ शेयर कर रहा था।